गर्मी का मौसम आ गया है और ऐसे में एक बेहतरीन एसी की ज़रूरत तो सबको होती है। मेरा नाम मोनू है और मैं आपको एक ऐसी एसी के बारे में बताने जा रहा हूँ जो हायर कंपनी की है। ये एसी है सबसे एडवांस्ड फीचर्स के साथ। इसकी सुपरसोनिक कॉलिंग टेक्नोलॉजी से आप सिर्फ एक बटन दबाते हैं और ये तुरंत काम करना शुरू कर देती है। सबसे खास बात यह है कि ये सुपरसोनिक कूलिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करती है जो सिर्फ 10 सेकंड में आपके रूम के टेम्परेचर को 6 डिग्री कम कर देती है। सोचिए, गर्मी में जब आप थक गए हों और ये ऐसी आपको तुरंत ठंडक दे दे तो कितना अच्छा लगेगा। इसकी कूलिंग इतनी फास्ट है कि आपको गर्मी का एहसास ही नहीं होगा। तो अगर आप इस गर्मी में राहत पाना चाहते हैं तो हायर की ये ऐसी आपके लिए बेस्ट चॉइस है।